क्या आपको पता है कि प्राचीन काल में एक शहदूल या उकाब नाम का एक पक्षी होता था जो कि रसिया में पाया जाता था। और ये जो फोटो है ना, ये उसी पक्षी की है। और आप लोग इसके ऊपर देखो, ये कितना बड़ा, ये जायंट लाइक स्ट्रक्चर है इसका। और ये पक्षी ना हाथी से भी बड़ा होता था। और एक बार इसके पंजे देखो, कोई नॉर्मल पंजे नहीं है। इन पंजों में इतनी जान है कि ये एक हाथी को भी अपने पंजे में दबाकर उड़ा ले जाता था। और ये समय के साथ साथ डिस्टिंक्ट हो गया। जैसे डायनासोर और डोडो जैसी प्रजातियां खत्म हो गई, वैसे ही यह पक्षी भी खत्म हो गया। दोस्तों, ऐसे ही फैक्ट्स को जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।